आज मैं सबके लिए ब्रेकफास्ट में छोले भटूरे बनाए, लेकिन फिर पता है क्या हुआ। हम सब ब्रेकफास्ट करना स्टार्ट किया ही कि मेरी भूखड़ फ्रेंड मेरे घर आ गई और बातों ही बातों में मेरे सारे छोले भटूरे आधे हो गए। खुद तो खाई ही और जो बचा वो सब अपने घर वालों के लिए भी लेकर गई। ये सब देखने के अलावा हम सब कुछ नहीं कर पाए। आखिर वो मेरी बचपन की फ्रेंड जो थी, ना तो बोल नहीं सकते थे